कैसी है प्रिया? तो कुछ पता नहीं पापा, अंदर ले गए चेकअप के लिए। ये सब क्या हो रहा है पापा? तुम्हारी वजह से उनमें से हमारी कस्टडी में। अब बस मिस्टर मेहरा, आपकी वाइफ तो ठीक है, बट आई एम सॉरी टू से कि उसने अपना बच्चा खो दिया। Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. पापा В 6 утра. सब ठीक हो जाएगी, इन आंसुओं की कोई जरूरत नहीं। जरूरत अब प्रिया को तुम्हारी कृष्णा, उसे फिर हंसना सिखाना होगा, जीना सिखाना होगा, और ये काम सिर्फ तुम कर सकते, सिर्फ तुम कृष्णा।